एंड मेरी नाक की हड्डी बढ़ी हुई थी और मुझे सेप्टल डेविएशन था एंड मेरी एज में भी आई हैड कम्प्लीटेड 18 तो मेरे रिलेटिव्स ने मुझे सजेस्ट किया कि अब तुम्हें सर्जरी करा लेनी चाहिए. देन आई visit to Akash Hospital and I met to Dr. Brajen Basar. Then he told me that you should pursue the surgery. Am I right, sir? Okay. तो मेरी सर्जरी हुई. सर्जरी को आज 7 महीने कंप्लीट हो चुके हैं एंड आई एम टोटली सेटिस्फाइड विद दैट. अब मुझे नाक में कोई प्रॉब्लम नहीं है और बस आई एम थैंकफुल टू डॉक्टर बसर. नाक जो टेढ़ी दिखती थी वो कैसी दिखती है अब? कहा जाए तो स्केल से भी देखेंगे तो पूरी सीधी अब तो नाक.